बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम एवरीवन वेलकम टू मेडिकल ग्लोब लर्निंग मैं सेल्फ हमजा अली फ्रॉम इलामा इकबाल मेडिकल कॉलेज MBBS। आज का हमारा जो टॉपिक ऑफ डिस्कशन है वो चैप्टर नंबर 23 ऑफ सर्कुलेशन। शुरू करने से पहले बताता चलो कि यूएचएस में कार्डियोवास्कुलर सिस्टम में से जो एमसीक्यूज आने हैं वो 49 हैं, जो एससीक्यूज आने हैं वो 2 आने हैं। इस चैप्टर में आपको बताऊंगा कौन सी चीजें इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज हैं, कौन सी चीजें इंपॉर्टेंट एससीक्यूज हैं, कौन सी चीजें आपने सिर्फ और सिर्फ रीड करनी है और कौन सी चीजें इंपॉर्टेंट यूनिवर्सिटी क्वेश्चन है। शुरू करते हैं फर्स्ट पैराग्राफ में। यहाँ पे जो हमारे पास सिर्फ एक ही चीज इंपॉर्टेंट है और वो ये एमसीक्यू मैंने मेंशन कर दिया हुआ है, बाकी आपने रीड करना है। उसके बाद आगे हार्ट साउंड, नॉर्मल हार्ट साउंड ये एमसीक्यू है कि नॉर्मल हार्ट साउंड किस तरह प्रोड्यूस होती है और उनकी नॉर्मल ड्यूरेशन ये वगैरह ये आपने सारा याद करना है। नॉर्मल हार्ट साउंड में ये जो एमसीक्यू इंपॉर्टेंट बनते हैं मैंने ये मेंशन कर दिए हुए हैं, ये आपने याद देख लेना है। और उसके बाद फर्स्ट हार्ट साउंड ये आपने याद करना है और इसमें मैकेनिज्म दिया हुआ है हाउ हार्ट साउंड आर प्रोड्यूस, ये भी आपने याद करना है। सेकंड हार्ट साउंड ये भी आपने याद कर लेना है। और उसके बाद आ गया ड्यूरेशन एंड पिच ऑफ फर्स्ट एंड सेकंड हार्ट साउंड, ये आपने एमसीक्यू के लिए देख लेना है। और उसके बाद यहाँ पे एक और एमसीक्यू है कि फ्रीक्वेंसी सेकंड हार्ट साउंड की ज्यादा क्यों होती है, ये भी एक छोटा एमसीक्यू है, ये भी पूछा जा सकता है। उसके बाद आ गया थर्ड हार्ट साउंड, ये आपने रीड करना है और इसमें जो एमसीक्यूज बने हैं ये मैंने मेंशन कर दिए हुए हैं। और उसके बाद एट्रियल कॉन्ट्रैक्शन साउंड फोर्थ हार्ट साउंड है, ये भी आपने रीड ही करना है और इसमें जो एमसीक्यूज है मैंने वो भी मेंशन कर दिए हुए हैं। उसके बाद चेस्ट सर्फेसेस एरिया फॉर ऑस्कल्टेशन ऑफ नॉर्मल हार्ट साउंड, इसमें आपने देखना है कि ऑस्कल्टेशन किसे बोलते हैं। और उसके बाद यहाँ पे जो इंपॉर्टेंट एमसीक्यू मैंने मेंशन कर दिया, बाकी आपने सिर्फ रीड करना है। उसके बाद आ गया फोनोकार्डियोग्राम की आपने सिर्फ डेफिनेशन करनी है और बाकी आपने रीड कर लेना है। उसके बाद वेल्व्यूलर लीजन्स, रिमेटिक वेल्व्यूलर लीजन्स, ये एससीक्यू है, ये आपने याद करना है। स्कारिंग ऑफ वाल्व, अदर काजेज ऑफ वेल्व्यूलर लीजन्स, ये इसके अंदर ही आता है। अगर ये एससीक्यू था तो आपने यहाँ तक करना है। उसके बाद हार्ट मर्मर्स आर काज्ड बाय वेल्व्यूलर लीजन्स, ये इंपॉर्टेंट यूनिवर्सिटी क्वेश्चन है। ये जब यूनिवर्सिटी क्वेश्चन आए तो आपने ये फिगर भी बनानी है। उसके बाद ये आपने सारा याद करना है, ये मरमर्स वाला ये लाजमी है। उसके बाद हमारे पास आ गया नॉर्मल सर्कुलेटरी डायनामिक्स इन वेल्व्यूलर हार्ट डिजीज, डायनामिक्स ऑफ द सर्कुलेशन इन एयोटिक स्टेनोसिस एंड एयोटिक रिगर्जिटेशन। इसमें जो इंपॉर्टेंट एमसीक्यू बनता है वो मैंने निशान लगा दिया, बाकी आपने रीड करना है। हाइपरट्रॉफी ऑफ लेफ्ट वेंट्रिकल, ये इसमें भी सिर्फ एमसीक्यू के लिए ही करना है, जो इंपॉर्टेंट एमसीक्यू है मैंने मेंशन कर दिए हुए हैं। उसके बाद इंक्रीज इन ब्लड वॉल्यूम, ये भी एमसीक्यू के लिए ही करना है, बाकी आपने रीड कर लेना है। और उसके बाद आ गया एयोटिक वेल्व्यूलर लीजन में बी एसोसिएटेड विद इनएडिक्वेट कोरोनरी ब्लड फ्लो, इसमें भी इंपॉर्टेंट एमसीक्यू मैंने मेंशन कर दिया है, बाकी आपने रीड कर लेना है। उसके बाद इवेंचुअल फेलियर ऑफ लेफ्ट वेंट्रिकल एंड डेवलपमेंट ऑफ पल्मोनरी एडिमा, इसमें भी एमसीक्यू जो इंपॉर्टेंट है मैंने मेंशन कर दिया है, बाकी आपने इसे रीड कर लेना है। उसके बाद आ गया डायनामिक्स ऑफ माइट्रल स्टेनोसिस एंड माइट्रल रिगर्जिटेशन, ये भी आपने सिर्फ रीड ही करना है। पल्मोनरी एडिमा इन माइट्रल वेल्व्यूलर डिजीज, ये भी रीड ही करना है। लार्ज लेफ्ट एट्रियम एंड एट्रियल फिब्रिलेशन, ये भी रीड ही करना है और इसमें एक इंपॉर्टेंट एमसीक्यू है वो भी आपने देख लेना है। उसके बाद कंपेंसेशन इन अर्ली माइट्रल वेल्व्यूलर डिजीज, ये भी आपने रीड ही करना है और इसमें जो एमसीक्यू बनता है वो भी आपके सामने मेंशन्ड है। उसके बाद सर्कुलेटरी डायनामिक्स ड्यूरिंग एक्सरसाइज इन पेशेंट्स विद वेल्व्यूलर लीजन्स, ये आपने रीड करना है और इसमें जो इंपॉर्टेंट एमसीक्यू है वो भी मैंने मेंशन कर दिया हुआ है। उसके बाद आ गया अब नॉर्मल सर्कुलेटरी डायनामिक्स इन कंजेनिटल हार्ट डिजीज, ये भी एमसीक्यू है कि कंजेनिटल एनोमली क्या होती है और कितनी टाइप्स की है। उसके बाद यहाँ पे पेटेंट डक्टस आर्टरियोसिस इज अ लेफ्ट टू राइट शंट, ये इंपॉर्टेंट यूनिवर्सिटी क्वेश्चन है, ये आपने सारा याद करना है जहां तक डक्टस आर्टरियोसिस का सर्जिकल ट्रीटमेंट लिखा हुआ है यहाँ तक। उसके बाद आ गया टेट्रोलॉजी ऑफ फैलेट इज ए राइट टू लेफ्ट शंट, ये भी यूनिवर्सिटी क्वेश्चन है, ये भी आपने सारा ही याद करना है। उसके बाद यहाँ सर्जिकल ट्रीटमेंट तक। उसके बाद आ गया काजेज ऑफ कंजेनिटल एनोमलीज, ये भी आपने रीड करना है और इसमें एमसीक्यू जो है वो मैंने मेंशन कर दिए हैं। उसके बाद यूज ऑफ एक्स्ट्रा कॉर्पोरियल सर्कुलेशन ड्यूरिंग कार्डियक सर्जरी, ये आपने रीड कर लेना है और आपको पता होना चाहिए एक्स्ट्रा कॉर्पोरियल सर्कुलेशन किसे बोलते हैं। और इसमें जो एमसीक्यू है कि मेथड फॉर ऑक्सीजनेटिंग ब्लड कैसे होती है, ये भी एमसीक्यू आ सकता है छोटा सा। उसके बाद आ गया हाइपरट्रॉफी ऑफ द हार्ट इन वेल्व्यूलर एंड कंजेनिटल हार्ट डिजीजेस, ये भी आपने रीड करना है और इसमें जो एमसीक्यू है वो मैंने मेंशन कर दिया। डेट्रीमेंटल इफेक्ट्स ऑफ लेट स्टेजेस ऑफ कार्डियक हाइपरट्रॉफी, ये भी आपने रीड ही करना है और इसमें जो इंपॉर्टेंट एमसीक्यू है वो भी मैंने मेंशन कर दिया हुआ है। ये था इस चैप्टर के बारे में, चैप्टर नंबर 23 के बारे में। इंशाल्लाह आप इसे फॉलो करें और अल्लाह आपको कामयाब करेगा। फॉर मोर डिटेल्स यू कैन बाय मेडिकल ग्लोब MBBS क्रैक बुक्स। ओके जी, नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। अल्लाह हाफिज। मेडिकल ग्लोब अल्हम्दुलिल्लाह अपनी कामयाब पब्लिकेशंस को मुतारिफ कराता है। MBBS क्रैक्स, इसमें शामिल है हर सब्जेक्ट की चैप्टर वाइज गाइडलाइंस, सॉल्व पास्ट यूनिवर्सिटी क्वेश्चंस, इंपॉर्टेंट वाइवा क्वेश्चंस,
हर चैप्टर के इंपॉर्टेंट पर्ल पॉइंट्स, साथ ही साथ हिस्टोलॉजी के डायग्राम्स और हर सब्जेक्ट के ऑस्पी मॉडल्स और ऑस्पी स्टेशंस। सिर्फ यही नहीं, इसके साथ साथ मेडिकल ग्लोब एक कंपोज किताब भी मुतारिफ कराता है, एमसीक्यूज क्रैक्स, जिसमें हर यूनिवर्सिटी के पास्ट एमसीक्यूज शामिल है, फिर चाहे वो यूएचएस के हो या फिर नम्स के। तो क्या सोच रहे हैं आप? तो अभी अपनी एमबीबीएस क्रैक्स और एमसीक्यूज क्रैक्स को घर बैठे हासिल करने के लिए इस नंबर पर राब्ता करें 033566330007।